बस आएगी, पेट्रोल भराएगी बस में। बस साइड में हो गई। चलिए फिर से पेट्रोल भराया, ये साइड में हो गया। अच्छा अब डेंजर आया, अब डेंजर ने आकर पेट्रोल भराया। फिर ये साइड में हो गया। ये फ्रेंड था। तो ये भी साइड में हो गया, लेकिन सबके पास नहीं। अब आया लाइटनिंग मैकक्वीन, सन्नाटा। पेट्रोल प्लीज। थैंक यू। सबसे पहले आएगी बस रेसिंग में। चलो एक काम करते हैं, हम सब एक काम करते हैं, हम लोग अपने दोस्त से मिल जाते हैं। ओके ये देखिए, अब लाइटनिंग मैकक्वीन। लाइटनिंग मैकक्वीन क्या थे, सारी चीज़ें कर लेते हैं। ये वो है ही ऐसा, सब कुछ गिराते हैं वाला। कार्स का सेंसर, लाइटनिंग मैकक्वीन। ये एग्जिट ओनली। इस जगह पे रास्ता इनका बंद हो जाता है। देख लीजिए, इसमें दिखा भी है। इसको वापस वहीं पर लगा देंगे, सारी चीज़ें फिर से सेट कर देंगे। और ये देखिए फुल डिजिटल लुक। देखिए इसके अंदर अगर हम कोई गाड़ी व्यू रखें इस पर, पहले इसका एक रिमोट है, ऐसी आर्टिफिशियल लोगों ने ऐसे रिमोट बना दिया। अगर हम जैसे ज़्यादा गाड़ी हमने इस पर नहीं रखी, उसके बाद हम इसको यूँ पकड़े, गाड़ी हमने यूँ रखी, सीधी करें, यूँ करें, उससे यूँ करें, ऐसा करें तो हमारी गाड़ी सीधी सीधी चलेगी। तो ये थी गाइस आज की वाली मेरी वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर एंड कमेंट बिलो, और लाइक करना मत भूलना।